देखिए पुल आए हैं। ये अभी रिपेयरिंग चल रहा है। अभी देखिए सामान भी है। अभी यहाँ पुल बनेगा, ठीक है। और का अभी छुट्टी पे है 2 दिन, फिर आएंगे स्टाफ सब और चालू होगा काम, ठीक है। देखिए दिखा रहे हैं, देखिए ऐसा चालू हो गया है। सब देख लीजिए।